तो आज के वीडियो हमारे यार इतना पूरा मुझे तो फोन मुझे तो नजर नहीं आ रहा, 1% में नहीं है, लेकिन तो आज की वीडियो में हम लोग खेलने वाले हैं हो गया। ये देखिए वीडियो पर कुछ पड़ा हुआ है और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक टॉय बॉक्स पड़ा है। आज की वीडियो का टाइटल चेंज करते हैं और एक टॉय बॉक्स को इधर से उठाते हैं और ले चलते हैं। ओ भाई यहाँ पर तो कॉल भी है गाइस। चलो इन टॉयज को अनबॉक्स करते हैं और आपसे मिलते हैं। चलो गाइस, तो गाइस हम लोग आ चुके हैं अंदर। तो अभी तू भी आ रहा है? तो यस, हम लोग गाइस यहाँ पर आ चुके हैं अपने स्टूडियो में। यहाँ पर हम लोग ये भाई कार तो गाइस ये तो अभी नहीं, अभी टास्क नहीं रिवील करने, अभी गैस से छुपा के रखो। तो सबसे पहले हम लोग एक टॉय देखते हैं, मैं निकालता हूँ। तो ये है गाइस वो टॉय। तो यहाँ पर ये टॉय है। अरे भाई ये अटक गया गाइस। तो यहाँ पर हाँ निकाल दिया। तो ये है डायनासोर टॉय जो अंदर से कॉटन का। मैंने अभी अभी यहाँ पर एक ढक्कन लगा था जिससे आवाज़ करता है, अभी अभी ये उतार दिया ताकि आपको पता चले। ये रबड़ का बाइक की स्केल है और अंदर से ये रिंग भरी हुई है और ये ऐसा लग रहा है डायनासोर टोटल ऐसा है। इसके एक बहुत लंबी टेल है जिससे ये आप लोगों को कहता है इधर खून लगा है। और मैं आप लोगों से एक और भी चीज़ इससे करूँगा, सब्सक्राइब, वरना मैं खा लूँगा। मैं दूसरी चीज़ से खाता हूँ। तो ये एक रिमोट कंट्रोल कार, उसके रिमोट के अंदर सेल नहीं है क्योंकि हमें तो ये बाहर जान मिली। इसके साथ एक बैटरी होगी जो इसके इधर है आई थिंक। हाँ ये, तो ये बैटरी को, ये है बैटरी इस तरह की इसको अटैच करने के लिए ये इधर दी है। इस तरह की और भी है हमारे पास। ये इसके लिए मुझे इसका सिस्टम पता है गाइस। और हमारे पास एक हगी वगी है, चैप्टर 4 नया है तो उसमें एक हैंड वाला हगी वगी है। तो ये मैंने ब्लैक कलर में मंगवाया था, ये तो मुझे पता है। और ये है एक प्यारा सा गुड्डा, मगर ये है जादुई गुड्डा, अगर इसको मार के किसी की मुड़ जाएगी। तो यहाँ पर ये एक बेलन आ चुका है जो मैं इसकी रोटी बनाता हूँ। ये भाई कैमरा तेरी तरफ नहीं है, चल इधर दिखा मुझे इसका इंट्रोडक्शन, इन दोनों का इंट्रोडक्शन देने में। तो ये काफी सिंपल चीज है। देखें प्लेट में मिली है। तो अभी हटना ये है। तो ये काफी सिंपल गुड्डा है, ये सिंपल और ये नहीं मारने वाला गुड्डा है। लोगों को मारने को क्या हम यूं घुमा के क्लेज कर सकते हैं। भाई समझो रात को ये हमारे पास आए और हमें खा जाए। और यहाँ पर एक जादुई मटका है जिसके अंदर बच्चे रख दूंगा। भाई ये जादुई गुड्डा, ये देखो इसको मोड़ेंगे ना और फिर ये आया है मैकडॉनल्ड की हाथियाँ जिन पे एक बलून पड़ा हुआ है। चलो ठीक है जाए, इसमें और क्या ही था। और ये है एक टॉय, ये देखें इसके अंदर मोती हैं। और ये है एक नाइट। तो इसकी गाइस पूरी बॉडी यूं करके घूम जाएगी इसका शरीर, लेकिन आप इसको यहाँ रखोगे तो बॉडी भी घूम जाएगी। और पहली बार एक लड़की। और गाइस ये देखें, ये देखें। और यहाँ पर एक और बच्चों का टॉय आ गया, ये हल्का। ये मतलब जब 5 साल के हो जाओ तब आपको मिल सकता है ये हल्क। नंबर 3 में भी ले सकते हो, ये देख सकते हो आप। समझे रात को हम जब हाथ पाँव मुड़ते हैं, इसका पूरा शरीर भी मुड़ता है। चलो आप सब कुछ डालने लग जाते हैं। टांग टूटी हुई हमें मिली है। अब इसके अंदर सामान डाल रहे हैं वापस हम। नहीं भी अंदर कुछ है। और ये तो गाइस कार का रिमोट है। तो यार आज अब मैं कैमरा उठाता हूँ तब तक ये इसमें सामान डाल देता है। तो मैं आपसे मिलता हूँ गाइस, बाय।